हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम लाए हैं आयुर्वेदिक काढ़ा बनाने की विधि। यह एक बहुत ही पावरफुल कफनाशक एंटीवायरल एंटीबायोटिक काढ़ा है जिसको हमने भस्मासुर काढ़े का नाम दिया है। ऐसा दर्द निवारक सेहतमंद काढ़ा पीने से हमें बहुत सारी समस्याओं से हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाता है, जैसे कि सर्दी जुकाम, मोटापा यानी कि वजन घटाना, एसिडिटी, बुखार, वायरल इन्फेक्शन हो जैसे, और उसी प्रकार सर में दर्द हो तब इसका उपयोग किया जा सकता है। उसी तरह थकावट, बदन दर्द, खट्टी डकार, खांसी, कफ, छींक, गला खराश, दमा, अस्थमा, सांस में तकलीफ, अपच आदि रोगों में। तो अब जानते हैं यह काढ़ा बनाने की विधि। सबसे पहले जो सामान चाहिए वे हैं दालचीनी 100 ग्राम, सूंठ 50 ग्राम, तुलसी पत्ते जो छाया में सुखाए गए हों 50 ग्राम। इसको पहले लेकर के 2-4 दिन सुखा लेना है छाया में। गिलोय 30 ग्राम, ये भी साबुत लाना है। उसी तरह कालमेघ 30 ग्राम, अर्जुन छाल 50 ग्राम, हल्दी 30 ग्राम, ये भी आखा हल्द लानी है। अजवाइन 20 ग्राम, काली मिर्च 30 ग्राम और आखिर में लवंग 20 ग्राम। ये सारी चीज़ें किसी भी अच्छी आयुर्वेदिक दुकान में साबुत रूप में मिल जाएगी, क्योंकि अच्छी विश्वसनीयता और गुणवत्ता के लिए साबुत रूप में लाना अच्छा रहेगा। माप के अनुसार सभी आइटम दुकान से लाने के बाद एक एक आइटम हमाम दस्ते में लेकर के बारीक अच्छी तरह से कूट लें। अभी हमने सबसे पहले जैसे कि दालचीनी को लिया है, अभी इसको हम लोग कूटना चालू करते हैं। कुछ ही देर में इसकी पूरी मात्रा को हम लोग धीरे धीरे इस तरह से कूट लेंगे। अच्छी तरह से कूट लेना है पूरी दालचीनी को। फिर हम लोग इसको एक अलग बर्तन में धीरे से निकाल देते हैं और उसी प्रकार से दूसरा आइटम सूंठ को ले लेंगे। अभी दालचीनी की तरह ही अभी सूंठ को हमाम दस्ते में डाल करके कूटना शुरू करेंगे। इसी तरह से गिलोय को भी कूट लिया है हमने। और अभी अर्जुन छाल को कूटना शुरू करेंगे। अर्जुन छाल बहुत ही गुणकारी है दोस्तों, कहते हैं जिए 100 साल जो खाए अर्जुन छाल। और अब इसी तरह से लवंग और काली मिर्च को भी हमाम दस्ते में डाल करके कूट लेंगे। ये सभी आइटम कालमेघ, गिलोय, अजवाइन, हल्दी, जो भी साबुत आइटम हम लाए हैं सभी को एक एक करके हमाम दस्ते में कूट करके एक अलग बर्तन में मिक्स कर लेना है। अब हमने सभी आइटम कूट लिए हैं और सब इस तरह से एक बर्तन में रख लिए हैं। सभी 10 आइटम इस तरह से कूटे जाने के बाद पूरे मसाले को मिक्सर के डोने में इस प्रकार भर लेते हैं। अभी डोने को मिक्सी के ऊपर एडजस्ट करके मिक्सर को 2 मिनट के लिए चला देना है, जिससे कि अच्छी तरह पूरी तरह से पिस जाने के बाद अभी यह काढ़ा पाउडर अच्छी तरह से मिक्स होकर के तैयार है। अब इसको हम लोग एक कांच के जार में इस तरह से भर लेंगे और अब ये यूज करने के लिए तैयार है। अब ये एकदम सुरक्षित रहेगा। इसको पैक करके रख देते हैं। तो अब देखते हैं इसको यूज कैसे किया जाए। इसके लिए सबसे पहले एक पतीले में 1 गिलास पानी लेंगे और उस पतीले में फिर वही काढ़े का पाउडर 2 चम्मच, छोटे वाले चम्मच से 2 चम्मच, ये एक आदमी के लिए बताई गई विधि है। 1 गिलास पानी और 2 चम्मच पाउडर उस पतीले में लेकर के गैस पर मीडियम आंच में या धीमी आंच में उसको धीरे धीरे बॉयल करना है, जब तक कि आधा पानी हट जाए या 15 से 20 मिनट तक, लगभग आधा पानी पीछे रह जाएगा। ये अच्छी तरह से बॉयल हो जाएगा। बॉयल होने के बाद ये गहरा लाल रंग का दिखने लगेगा। इस तरह से उसको बॉयल करेंगे पूरा 15 से 20 मिनट तक। अच्छी तरह से बॉयल हो गया है। अभी इसको हम गैस पर से नीचे उतार के रख देते हैं। 2 से 3 मिनट तक नीचे रख देना है।
एक ग्लास में थोड़ा सा गुड़ ले लेंगे, क्योंकि ये काढ़ा काफ़ी कड़वा होता है पीने में। ये देखिए गुड़ बारीक टुकड़े उसके ले लिए हैं ग्लास में। अभी यही काढ़ा छलनी की मदद से उसमें छान लेंगे, ताकि उसका पूरा रस ग्लास में आ जाए जिसमें गुड़ लेके रखा है, और उसको चम्मच से अच्छी तरह से गुड़ को मिक्स कर देंगे काढ़े में। दोस्तों, इसके पीने का टाइमिंग खाली पेट ही ज़्यादा अच्छा रहता है, या फिर खाना खाने के 2 घंटे बाद पिएं। बुखार हो तो दिन में 3 बार पिएं, जुकाम हो तो 3-4 बार पी सकते हैं, वजन घटाना हो तो 2 महीने तक रोज 1 बार पिएं खाली पेट। अगले वीडियो में जानिए पोर्टेबल बिना गर्म करके बनाया गया काढ़ा, जिसकी शीशी आप जेब में भी रख सकते हैं, कभी भी यूज कर सकते हैं। 2-4 बूंदें ही जिसकी काफ़ी होती है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया दोस्तों, थैंक यू।